हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका मेरी किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ इस सर्दी के मौसम में गर्मा गर्म मसालेदार चाय, जो आपको सर्दी जुकाम खांसी से रखेगी दूर। तो फ्रेंड्स, इस मसालेदार चाय को बनाने का मैं आपको तरीका बताती हूँ। चाय बनाने के लिए मैंने 1 कप पानी लिया है, गैस को ऑन किया और ये जो चाय का भगोना है मैंने गैस पर रख दिया है। पानी में हम बॉयल आने देंगे। तो जैसे ही पानी में बॉयल आ गया है तो अब मैं इसमें 1 स्पून चाय की पत्ती डाल देती हूँ। ये मैंने लिया है ताज़े तुलसी के पत्ते और 4 मैंने इलायची ली है, 4-5 लौंग ली हैं और कुछ काली मिर्च और एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा लिया है। तो सबसे पहले हम इसमें तुलसी के पत्ते डाल देते हैं और जो ये काली मिर्च, लौंग और इलायची है इनको थोड़ा सा क्रश कर लेते हैं। इनको क्रश करने से जो इसका जो फ्लेवर होता है वो चाय में बहुत ही अच्छा आता है। तो इसको मैंने चाय में डाल दिया है और ये अदरक का टुकड़ा है, इसको भी क्रश करके चाय में डाल देती हूँ। तो अदरक भी डाल दिया मैंने इसमें और अब हम इसको अच्छे से पकाएंगे। अच्छे से पकने के बाद मैंने इसमें 4 स्पून चीनी डाल दी है, क्योंकि मैं 4 कप चाय बना रही हूँ तो 4 कप के हिसाब से मैंने इसमें 4 स्पून ही चीनी डाली है। और ये मैं 3 कप इसमें दूध डाल रही हूँ। तो दूध के डालने के बाद फ्रेंड्स इसको हमें अच्छे से पकाना है। तो इसको हम जैसे ही इसमें बॉयल आ जाता है तो हम गैस का फ्लेम लो करके इसको हम 2-3 मिनट अच्छे से पकाएंगे। इस तरह से फ्रेंड्स, अगर आप चाय बना करके पियेंगे सर्दियों में तो आपको सर्दी खांसी जुकाम कभी नहीं होगा और आपको ठंड भी नहीं लगेगी। इस चाय का सेवन आपको दिन में 2 बार ज़रूर करना है। अगर आप थोड़ी सी कड़क चाय पीना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ी सी चाय की पत्ती और डाल सकते हैं। तो हमारी चाय का कलर बहुत ही अच्छा आ गया है और अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। ये मसालादार चाय हमारी बनके तैयार हो गई है। अब हम इसको छलनी से छान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप इस भयंकर ठंड में गर्मा गर्म मसालादार चाय बनाकर ज़रूर पीना। और आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना और बेल आइकन को क्लिक भी कर देना। अब मिलते हैं अगली वीडियो में।